हाथ से उतरने वाली है, मतलब उतरने वाली नहीं है, उतर गई है इस तरह। तो हम इसकी कैम शाफ्ट को बाहर निकाल, सबसे पहले हमें एग्जॉस्ट खोलना है। एग्जॉस्ट खोलने के लिए यहाँ पर 2 बोल्ट दिए गए हैं 12 नंबर के, और सेंसर का बहुत ध्यान रखना है ये टूट ना जाए। तो फाइनली हमने जो हेड का टॉप तो पूरा खोल दिया। अब आप देख सकते हैं चैन की क्या हालत है। चैन टेंशनर ऑलरेडी लगा हुआ है और फिर भी ये चैन हाथ से उतरने वाली है, मतलब उतरने वाली नहीं है, उतर गई है इस तरह। तो हम इसकी कैम शाफ्ट को बाहर निकालते हैं। और कैम शाफ्ट बाहर निकालने के बाद आपको बाद में दिखाते हैं कि कैम शाफ्ट ख़राब है, ठीक है। तो सबसे पहले खोलते हैं इसका हेड, और फिर हमें यहाँ से थ्रॉटल बॉडी आउट करनी है, उसके बाद हम हेड खोलेंगे। तो हेड निकालते टाइम आपको दिखाते हैं। तो फाइनली हमने इसका हेड ऊपर से खोल दिया है। अब सिलेंडर उसको ओपन करके देखते हैं। सिलेंडर भी निकालना है हमने इसका, और फिर सिलेंडर निकालने से पहले हम इसका ये LH कवर खोलेंगे। अब इस गाड़ी के अंदर ख़राब क्या क्या निकला है। हमारे हेड के बाल्ब ख़राब हैं, आप देख सकते हैं ये पूरे कट चुके हैं। और जो एग्जॉस्ट वाला बाल्ब है वो तो अंदर सीट लगी नहीं रही थी, इसकी इतनी कटी हुई है। और इसकी गाइडें भी ख़राब हैं, तो हम इसका हेड भी रिपेयर कराने वाले हैं। और तो फाइनली दोस्तों हमारा सारा सामान क्लीन हो गया। अब हम करते हैं इसकी असेंबलिंग स्टार्ट। तो हम इसके अंदर जो सिलेंडर है नया डालने वाले हैं, जो बैरल किट है। और आप देख सकते हैं इसकी क्रैंक वगैरह ठीक है, चल जाएगी अभी, इसलिए हमने ये नहीं खोला। और आप देख सकते हैं ये चैन ने क्या कंडीशन की है इसकी, सारा यहाँ से चैम्बर काट दिया। और चैम्बर कटने के कारण तो इसकी क्रैंक की जो इंस्पेक्शन है वो कर रहे हैं राजेंद्र जी, चेक करो जी। तो फाइनली दोस्तों हम इसका सबसे पहले सिलेंडर फिट करने वाले हैं गाड़ी का, और बैरल हम नया डाल रहे हैं। ये दोनों साइड के कवर और क्लच कवर हम बाद में फिट करेंगे। तो सबसे पहले सिलेंडर फिट करते हैं। सिलेंडर फिट करने में कुछ नहीं होता, कंप्लीट असेंबली है बिल्कुल, सिर्फ कल्ला हमने लगाना ही लगाना है। तो हम करते हैं इसको फिट। तो फाइनली हमने इसका जो बैरल था सिलेंडर फिट कर दिया, पैकिंग हमने ये लगा दिया है, और हमारा हेड रेडी हो गया। तो करते हैं फटाफट हेड को असेंबल। और ये हमने सिलेंडर फिट कर दिया, अब आपको हेड फिट करने के बाद दिखाते हैं। तो फाइनली गाइस हमने इसका हेड और सिलेंडर फिट कर दिया है, और हमने इसका जो मैग्नेट कवर है वो भी लगा दिया, मैग्नेट कवर भी लगा दिया है। अब करते हैं इसका टाइमिंग सेट, और टाइमिंग कैसे सेट करते हैं इसके बारे में आपको बताएंगे डिटेल में, कैसे कैसे टाइमिंग मिलाना होता है। हमने इसके अंदर टाइमिंग चैन वगैरह सारा नया डाला है, कैम शाफ्ट भी नहीं डाल रहे हैं, ये पुरानी कैम शाफ्ट भी नहीं लगाते हैं। और टाइमिंग सेट करने के लिए आपने सबसे पहले यहाँ का जो नट है वो खोल लेना है, और यहाँ का भी खोल लेना है, और फिर ऊपर का सेट करते हैं। तो मैं पहले टाइमिंग मिला लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ कैसे मिलाना होता है। तो फाइनली गाइस मैंने इसका टाइमिंग सेट कर दिया। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो TA लिखा हुआ, ये और ये यहाँ पर हमने सेट करके रखना होता है। और सेट करके रखने के बाद फिर आप जाएंगे यहाँ RH कवर की तरफ, तो यहाँ पर आपको भी एक निशान दिख रहा होगा, ये निशान आपने इसके साथ रखना है। तो ये है इसका कुछ टाइमिंग का तरीका। तो हमने टाइमिंग मिला दिया है। अब हम करते हैं इसको, ये वाले जो इसके लॉक हैं इसको लॉक कर देते हैं, फिर मिलते हैं इसको टॉप लगाने के बाद। फिर इसकी जो बाल्ब क्लियरेंस है वो कैसे सेट करते हैं उसके बारे में बात करेंगे। तो फाइनली हमारा हेड सिलेंडर फिट हो गया, टाइमिंग हमने सेट कर दिया, आपको बता दिया था कि टाइमिंग कैसे सेट करते हैं। अब बचता है इसका ऊपर का टॉप, हेड का टॉप असेंबल करते हैं। उसके अंदर हम क्या क्या नया डाल रहे हैं मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये हमारा हेड का टॉप है, इसके अंदर रॉकर कुछ नहीं लगे, तो मैं फटाफट इसमें रॉकर असेंबल कर लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ।
तो फाइनली हमने जो हेड का टॉप है वो लगा दिया है और हमने इनकी क्लियरेंस भी सेट कर दी है। तो ये हमारा इंटेक वाल्व है और ये एग्जॉस्ट वाल्व है। तो इंटेक वाल्व की हमने 0.8 क्लियरेंस रखनी है और एग्जॉस्ट वाले की 0.23 रखनी है। तो ये था इसका क्लियरेंस सेट करने का तरीका, आप सेट कर सकते हो। मैं ये सारा कुछ लगा के अब गाड़ी को स्टार्ट करने की कंडीशन में लेकर आते हैं। और अभी हमें यहाँ का ऑयल कूलर लगाना है, तो ऑयल कूलर हमने पहले साफ़ कर लेना है, फिर हम लगाएंगे। तो फाइनली हमारी गाड़ी कंप्लीट हो गई है। मैं एक बार आपको इसका साउंड सुनाता हूँ। सारी गाड़ी हमारी कंप्लीट हो गई, हेड सिलेंडर एकदम एन ओके। तो करते हैं गाड़ी को स्टार्ट। ये हुई हमारी गाड़ी स्टार्ट। साउंड देख सकते हैं आप इसका क्या है। तो ये है इसका साउंड। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर इसके हमने अभी वाल्व थोड़े से लूज छोड़े हैं, अगर वाल्व सेटिंग के ऊपर आपने कोई वीडियो देखना है कि वाल्व की क्लीनेस कैसे सेट करें, उसके लिए कमेंट करें। हम लोग नेक्स्ट वीडियो वाल्व क्लीनेस के ऊपर बनाएंगे।